नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस घंटी के आइकन को दबाएं, ऑल सेलेक्ट करें हमारी सभी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, टेक न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, हाल ही में मैंने अपना कंप्यूटर नया बिल्ड करवाया है और यहाँ पे मैं उसका पूरा रिव्यू करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि कौन कौन से कंपोनेंट्स और कौन कौन से प्रोसेसर को मैंने यूज़ करा है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि मैंने जो कंप्यूटर बिल्ड किया है वो मेरे बजट के अंदर था, करीबन 60,000 रुपये, और 60,000 रुपये के अंदर मैंने इसको बिल्ड करा है। और यहाँ पे मैंने जो प्रोसेसर लगाया है वो Ryzen 5 का प्रोसेसर है, जो कि 3400G के साथ आता है। दोस्तों, एक बात बता देना चाहता हूँ कि ये प्रोसेसर जो है APU प्रोसेसर है, ना तो कि CPU। दोस्तों, आपको बता दूँ कि Ryzen के जितने भी प्रोसेसर आते हैं उसमें आपको कुछ CPUs होते हैं और कुछ APUs होते हैं। जो APUs होते हैं उसके अंदर आपको ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं होती है। हालांकि मुझे ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं थी, तो मैंने Ryzen का 5 3400G वाला प्रोसेसर लिया, जिसमें ऑलरेडी मुझे ग्राफिक मिलते हैं Vega 11। दोस्तों, मदरबोर्ड की बात करें तो मदरबोर्ड जो है मैंने गीगाबाइट का अल्ट्रा ड्यूरेबल वाला मदरबोर्ड सेलेक्ट करा है, जिसमें आप Ryzen के प्रोसेसर पर बेस्ड है। इसमें आप Ryzen के प्रोसेसर के साथ ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं, करना चाहते हैं। दोस्तों, पावर सप्लाई की बात करें तो मैंने यहाँ पे क्रॉसएयर की तरफ से आने वाला 450 वोल्ट का पावर सप्लाई खरीदा है, जो कि करीबन 2600 से लेकर 2700 रुपये में मुझे मिल गया था ऑफलाइन मार्केट में। दोस्तों, रैम की बात करें तो यहाँ पे मैंने रैम जो यूज़ की है वो क्रॉसएयर की तरफ से आने वाली 8GB वाली 2 रैम सिलेक्ट करी है, जो कि DDR4 है, यानी कि मदरबोर्ड और प्रोसेसर में काफ़ी अच्छे से चल पाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो है 240GB की एक SSD भी खरीदी है, क्योंकि मैं ज़्यादातर एप्लीकेशन इंस्टॉल करूँगा तो ये सब स्टोरेज जो है उसका मैं अलग रहना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी मिले। इसकी वजह से मैंने SSD भी इनबिल्ट की है, क्योंकि SSD एक ऐसी है जिसके अंदर आप जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे वो SSD में होगी, और जो आपकी हार्ड डिस्क होगी वो एकदम फ्री होगी। और दोस्तों, यहाँ पे जो मैंने हार्ड डिस्क सेलेक्ट करी है वो 2 टेराबाइट की है, क्योंकि अगर फ्यूचर में मुझे ज़्यादा डेटा स्टोरेज करने की ज़रूरत पड़ सकती है, जिसकी वजह से मैंने 2 टेराबाइट की हार्ड डिस्क सेलेक्ट करी है। और दोस्तों, इसके साथ मैंने एक वायरलेस माउस और एक वायरलेस कीबोर्ड का इंक्लूड किया है, जो कि HP कंपनी की तरफ से हमें मिलता है। तो ये सभी चीज़ें मैंने ली है। और दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो मॉनिटर सेलेक्ट करा है वो HP की तरफ से आने वाला 20F वाला डिस्प्ले लिया है। दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा है और इसकी क्वालिटी और इसमें जो पैनल्स मिलते हैं वो काफ़ी गजब के मिलते हैं, जिसकी वजह से मैंने जो है HP का ये वाला मॉनिटर सेलेक्ट करा है। और दोस्तों, कैबिनेट की बात करूँ तो मैंने खुद इसे अमेजोन से परचेस किया है। दोस्तों, मैंने परचेस किया है एंट ई स्पोर्ट्स के तरफ से आने वाला आइस 200TG वाला एक गेमिंग कैबिनेट। इसका दोस्तों लुक काफ़ी अच्छा है और इसकी वजह से मैंने इसको परचेस किया है। तो दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं हमारे कंप्यूटर का एक फर्स्ट लुक। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इस तरह से हमने PC बिल्ड करा है। और ये जो खास करके कैबिनेट की बात करूँ तो दोस्तों, ये कैबिनेट जो है मैंने ऑनलाइन अमेज़ोन से परचेस किया था, जो कि एनटेक की तरफ से आता है। तो दोस्तों, अगर आप एक गेमिंग कैबिनेट चाहते हैं तो इसे आप खरीद सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे बात करें तो कीबोर्ड की, तो मैंने ये जो एक वायरलेस कीबोर्ड है आप देख सकते हैं HP का है, और इसके साथ मुझे जो है एक माउस मिला है। तो ये दोनों कॉम्बो मिलते हैं। और इसके साथ ये जो आप साइड में देख रहे हैं ये दोनों स्पीकर हैं, मैंने एक्सटर्नल ख़रीदा हुआ था। और ये साइड में भी एक स्पीकर है, तो इसको मैंने पीछे की तरफ लगाया हुआ है। तो कुछ इस तरह से मेरा PC वाला सेटअप है। दोस्तों, मैंने इंटेल की तरफ नहीं गया हूँ, क्योंकि मैंने इंटेल वाला जो प्रोसेसर है वो थोड़ा मुझे ख़राब लग रहा है, क्योंकि गेमिंग परफॉर्मेंस आपको ये जो AMD के प्रोसेसर में ज़्यादा मिलते हैं। तो उसका जो प्रोसेसर जो होता है वो काफ़ी हार्ड होता है, यानी कि आप इसमें गेमिंग काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, स्ट्रीमिंग और वीडियो एडिटिंग वगैरह काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। तो दोस्तों, जितने भी पार्ट्स मैंने खरीदे हैं उन सारे के सारे पार्ट्स के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब वहाँ जाके इन पार्ट्स को खरीद के एक गेमिंग और वीडियो एडिटिंग वाला एक अच्छा सा PC बिल्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।